दोस्तों, आप सभी का हमारे आयुर्वेद अमर सागर चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको आयुर्वेद की सबसे बेहतरीन दवाई बताने वाला हूँ, जिसे फीवर हो जाता है, जिसे कहते हैं बुखार। बुखार के लिए ऐसी रामबाण इलाज मैं आपको बताने वाला हूँ, जिसकी मात्र 3 या 4 दिन करने से आपकी बुखार की समस्या सही हो जाएगी। जिसे सर्दी लग के बुखार आता है, या जिसे 1 या 2 दिन गैप करके बुखार आता है, और मलेरिया हुआ या कोल्ड लग के जो बुखार होता है, उसके लिए सबसे बेहतरीन इलाज आज मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों। तो इसे ध्यान से सुनिए और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। यदि आप वीडियो को स्किप करते हैं तो वीडियो की पूरी जानकारी आपको नहीं मिल पाएंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि ऐसे ही हेल्थ से जुड़ी जानकारी आपको हमेशा मिलती रहे। दोस्तों, पहले आपको कागज़ और पेन ले लेना है, और जो मैं दवाइयाँ आपको बताने वाला हूँ उसे नोट कर लीजिए। और ये सभी दवाइयाँ आपको पंसारी की दुकान पर आसानी से मिल जाएंगी। और दोस्तों, ये सब दवाइयाँ आप घर पे ही लाकर बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको लेना है कुटकी 10 ग्राम, चिरैता 10 ग्राम, दारू हल्दी 10 ग्राम, पीपला मूल 10 ग्राम, छोटी हरड़ 10 ग्राम और छोटी पीपल ये आपको लेनी है 10 ग्राम। दोस्तों, इसे दरदरा पीसे और इसे किसी डब्बे में भरकर रख ले। जब भी किसी को खांसी है, बुखार है, या जिनको बुखार जाता नहीं है, 1 या 2 दिन गैप करके जिसे बुखार होता रहता है, सर्दी लगकर जिन्हें बुखार आता है, उनके लिए 1 गिलास पानी में इसे 1 चम्मच डालकर उबाले। उसमें 3 से 4 पत्ते तुलसी के डाल दे। दोस्तों, तुलसी हमारे घर आंगन में सभी जगह बड़ी आसानी से आपको मिल जाएंगी। और उसे उबालने के बाद और फिर उसे उतार कर ठंडा कर ले। फिर इसे छान कर जिसे बुखार होती है, सर्दी होती है, या बार बार जिनको ठंडी लगकर बुखार आता है, जिसे मलेरिया कहते हैं, ये सब समस्याएं जिन्हें होती है, उसे मात्र 4 से 5 दिन इसे पिलाने से उसका बुखार, खांसी, सर दर्द और जिसे बुखार आता है वो हमेशा के लिए ठीक हो जाएंगे। तो इसे एक बार अवश्य सेवन करें और हमें कमेंट करके बताएं कि हमारी ये जानकारी आपको कैसे लगी। फिर मिलते हैं दोस्तों किसी और वीडियो में, किसी और समस्या पर। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।